जिसका उपयोग सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। डेक्स्ट्रामेथोफन मस्तिष्क में कफ केंद्रों की क्रिया को अवरुद्ध करके कार्य करता है, जो कफ प्रतिवर्त के लिए जिम्मेदार होता है। एमिलमेटाक्रोसोल बैक्टीरिया के विकास को रोककर काम करता है, जिससे मुंह और गले में संक्रमण हो रहा है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। गोलियों को गीले हाथों से न संभालें। इसे अपने मुंह में रखें और इसे धीरे धीरे घुलने दें। चबाओ या निगलो मत। इसे घुलने में कुछ समय लग सकता है। टस्कडी कफ लोजेंजेस ऑरेंज भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। धन्यवाद।